हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल एंड ऑर्डिनरी एग्जिस्टेंस। तो टाइटल देख के आपको समझ में आ ही गया होगा ये वीडियो किस बारे में होने वाला है। ये वीडियो फिर से कुछ अलग ही होने वाला है और चैनल का पर्पस ही यही है कि हम आपके पास नए नए वीडियोस लाते रहे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए फ्लैशबैक पे चलते हैं। तो 2 दिन पहले मैंने पीसी खरीद लिया था। So I just tagged along with him कि मुझे ऑफिस ड्रॉप करके फिर तुम्हें जहाँ जाना है जाओ। और आप लोग शायद सोच भी रहे होंगे कि गाड़ी क्यों नहीं है। तो गाड़ी इसीलिए नहीं है क्योंकि हम लोग जा रहे हैं एसपी रोड, और एसपी रोड पे पार्किंग मिलना इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। तो अभी बजे हैं अराउंड 2। तो अनामिका को ऑफिस ड्रॉप करेंगे हम लोग। अनामिका का ऑफिस है बागमानी कंसलेशन पार्क, तो वहाँ पे ड्रॉप करके हम लोग एसपी रोड चले जाएंगे। तो स्टे ट्यून्ड एंड देखते हैं क्या कंट्रीब्यूशन होने वाला है। So here we are, and this is known as the famous SP Road. I have already placed an order of the processor and the power supply unit, as there was some kind of offer going on in the website and stocks were pretty limited as well. Now for the rest of the components, I will be checking out majorly with 2 stores. One will be Supercomputer and the other one will be Ankit Infotech. So as you can see, I have already picked up all the components. सुपर कंप्यूटर पे भी गए थे हम लोग, लेकिन अंकित इन्फोटेक ने उन लोगों का जो प्राइस है वो मैच कर दिया। एक्चुअली उससे थोड़ा बेटर डील हम लोगों को मिल गया यहाँ पे। मैं अभी सोच रहा हूँ कि यहीं पे असेंबल कर लूँ, उसमें एक कंपोनेंट्स का चेक भी हो जाएगा, और नहीं तो बाद में मुझे घर जाके फिर से असेंबल करना पड़ेगा।
पूरा स्पेक डिले कीजिए। सर जी। Z790 प्लस वाईफाई, हाँ इंटेल Core i7 13700K। हाँ सर, एक चीज़ बोलो, मेमोरी का स्पीड इतना कम क्यों दिखा दिखा रहा रहा हूँ, ये यहाँ पे XMP एनेबल करना पड़ता है। ये आ गया देखिए, है? अच्छा ओ 6000 आ गया ना। हाँ अभी इधर 4000 है, 4800 है। हाँ। यहाँ पे XMP एनेबल करने के बाद जब हम सेव एंड एग्जिट करेंगे, देन दिस विल स्टार्ट शोइंग 6000 here. ओके ओके Right now it is showing 4000 ओके and SSD is 980 Pro 1 TB. So now you can see when we enable the XMP, you're getting 6000 megahertz. ओके, गॉट इट गॉट इट। Okay. I have Mr. Arindam Sarkasa with me, who placed an order on our website for 2 components today, and he was a little skeptic about the other parts to use on his build. So he ordered 2 components, the processor and the power supply on the website, and he directly came down to a store to discuss and buy the remaining components which he wanted to have it on his build. So these are his build components, and the advantage is that if you are in Bangalore, you can order on site, you get home delivery to your place, even assembled all the parts. So you need not assemble yourself, you do not have that fidget of getting that whether you will get a display on your screen after assembling the parts or not. Exactly. Once you place order there, we assemble, we test and then dispatch it to your place. So you are free from that hassle. If you want to come here, look at the components, want to compare prices on model to model, check the features of different models which are available with us. We have the entire range of processors, motherboard and graphics card. Customers coming to store can compare with model to model with us, as we have whatever is listed on the website, everything is available on store. So you can compare and then you can buy from here, or if you are sure you want these parts, you can place order on the website itself and you can order there as well. The prices are comparable, Prices are right? competitive from everywhere in the market, and we guarantee you that you will have the best experience buying from us. Okay. हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो जैसे आप लोग देख पा रहे हो, पीसी कॉन्फ़िगर हो चुका है और आपके सामने पीसी कंपोनेंट्स है, और ये पीसी कंपोनेंट्स मैंने क्यों चूज़ किया है वो मैं आपसे शेयर करूँगा। पीसी कंपोनेंट्स के बारे में मेरा थोड़ा नॉलेज है, क्योंकि मेरा जो पहला पीसी मैंने कॉन्फ़िगर किया था वो मैंने किया था 2008 में, और एट दैट मोमेंट आई वाज इनटू गेमिंग एंड ऑल, और अभी उतना टाइम ही नहीं मिलता है गेमिंग करने का। लेकिन ये पीसी जब मैं बना रहा था, मेरे दिमाग में वो था कि कभी कभी अगर मुझे गेमिंग करना है तो इसमें मैं कर पाऊँ। अभी भी मेरे पास PS5 पड़ा हुआ है, लेकिन उसे ऑन करने का टाइम भी नहीं मुझे मिलता है। तो पहली बात, ये पीसी क्यों आया? तो मेरा जो एडिटिंग है वो मैं कर रहा था अभी तक लूमा फ्यूजन पे। आपने जो मेरा जो लास्ट वीडियो है, जो लद्दाख का 2 वीडियो है, एक जून का वीडियो है, एक सिनेमैटिक है, तो वो 2 वीडियो ही मैं पूरा एडिट किया हूँ लूमा फ्यूजन के ऊपर। अभी प्रॉब्लम मैं उसी में फेस किया हूँ कि लद्दाख के जो फाइल्स है वो एक्चुअली 60 to 80 GB हो चुके थे, और आपको पता ही है कि जब भी हम लोग कोई वीडियो एडिट करते हैं तो एक क्लिप के ऊपर एक उसमें बहुत सारे कटिंग होते हैं और पूरा जो फाइल्स है उसको रीअरेंज करना पड़ता है, राइट। तो जैसे मैं उतने बड़ी फाइल्स को अरेंज कर रहा था लूमा फ्यूजन में, रिव्यू मैंने डाला हुआ था एकदम लोएस्ट क्वालिटी पे, फिर भी बहुत लैग हो रहा था और मैं देख भी नहीं पा रहा था कि इसके बाद वो क्या क्लिप आएगा, उसके बाद क्या क्लिप आएगा, और उसमें मुझे बहुत परेशानी हुआ है। और ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ कि लूमा फ्यूजन इन एनी सेंस इट्स अ बैड सॉफ्टवेयर और समथिंग लाइक दैट। मेरा अभी तक जो वीडियो है वो मैंने लूमा फ्यूजन पे एडिट किया हुआ है। अभी शायद ये वीडियो भी मैं लूमा फ्यूजन पे एडिट करूँगा, क्योंकि पीसी जस्ट आया है, उसमें अभी भी प्रीमियर प्रो नहीं है, तो प्रीमियर प्रो मैं इंस्टॉल करूँगा, लेकिन उससे पहले ये वीडियो मैं लूमा फ्यूजन पे एडिट करूँगा। तो ऐसी वीडियोस के लिए लूमा फ्यूजन इज़ गुड, लेकिन जब भी बहुत सारे बहुत बड़े फाइल्स हो जाते हैं तो लूमा फ्यूजन टेंड्स टू लैग। वो मेरे केस में हुआ था। मेरा जो आईपैड है वो आईपैड प्रो M1 वर्जन है, उसमें भी मैंने बहुत लैग फेस किया हुआ है। अभी इसीलिए मैंने सोचा कि बाद में भी ये प्रॉब्लम आ सकता है और मैं बाद में भी ट्रैवल करूँगा और बड़े बड़े वीडियो फाइल्स होंगे, तो इसके लिए मैंने सोचा कि चलो एक पीसी में इन्वेस्ट कर लेते हैं। ये जो पीसी है, ये जो टोटल कॉन्फ़िगरेशन है, ये अराउंड 2 lakhs का मुझे पड़ा है। स्टार्टिंग विद द प्रोसेसर, ये जो प्रोसेसर है ये प्रोसेसर है i7, मुझे इंटेल में ही जाना था, और i7 में अभी बेस्ट प्रोसेसर है i7 13700K।
i9 थोड़ा ओवरकिल हो जाता, तो वो मुझे नहीं चाहिए था। i7 इज़ द बेस्ट ऑप्शन फॉर मी और इसीलिए मैंने उसे ही पिकअप किया है। और उसके बाद Z790 मदरबोर्ड, तो i7 LGA 1700 सॉकेट के साथ आता है और मुझे पता है कि मैं B760 में भी जा सकता था, लेकिन जैसे मैंने बोला हुआ है I tend to overclock the processor sometimes, और उसी के लिए ताकि वो रूम मुझे रहे और इसमें जो पावर फेज है वो भी बढ़िया है और PCI Gen 5 के साथ आता है, तो इसीलिए Z790 मैंने चूज़ किया हुआ है। इसके साथ फ़िलहाल मैं सिर्फ 1 TB NVMe यूज़ करूँगा क्योंकि अभी बजट का थोड़ा कंस्ट्रेंट था। बाद में मुझे कोई हार्ड डिस्क नहीं चाहिए, मैं और 2 TB इंस्टॉल करूँगा, लेकिन वो NVMe इंस्टॉल करूँगा। तो अभी के लिए 980 सैमसंग 980 प्रो ये एक Gen 4 NVMe है। और हाँ, इस मदरबोर्ड में एक कॉन है कि ये Gen 5 NVMe सपोर्ट नहीं करता है, तो Gen 4 इसीलिए ये 980 प्रो सैमसंग का Gen 4 NVMe, इसका जो राइट स्पीड है वो अराउंड 7000 Mbps का है। तो देखते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसे होता है। जो PSU है वो है RM850E, ये फुल्ली एक मॉड्यूलर पावर सप्लाई यूनिट है और ये ATX 3.0 नया वर्जन है। और मुझे ऐसा चाहिए था कि बाद में अगर मैं कोई ग्राफिक्स कार्ड अपडेट करूँ तो वो रूम मेरे पास हो, तो इसीलिए RM850E, मैं 750 पे भी जा सकता था लेकिन 850 मैंने लिया हुआ है क्योंकि बाद में अगर मैं ग्राफिक्स कार्ड चेंज करता हूँ तो वो मेरे लिए पॉसिबल हो। तो मेरा जो कूलर है वो है Corsair H150 RGB और मुझे Corsair का ही चाहिए था क्योंकि प्रीवियसली मेरा जो एक्सपीरियंस है Corsair को लेके वो बहुत ही अच्छा है, RMA में कोई दिक्कत नहीं होता है। नाउ कमिंग टू द मेन पार्ट, अच्छा मैं प्राइस बोलना भूल गया, तो Z790 प्लस वाईफाई जो है ये DDR5 रैम के साथ आता है और ये अप टू 7200 मेगाहर्ट्ज रैम सपोर्ट करता है। और कमिंग टू द कॉस्ट ऑफ इट, ये मदरबोर्ड मुझे पड़ा है अराउंड 30,000। जो Corsair का पावर सप्लाई यूनिट है वो मुझे पड़ा है अराउंड 9,800। जो सैमसंग का 980 प्रो है वो मुझे आया है अराउंड 8,600। Corsair का डोमिनेटर रैम मैंने चूज़ किया है, एक तो उसमें LED लाइट्स है और दूसरा अगेन मेरा प्रीवियस एक्सपीरियंस Corsair डोमिनेटर को लेके बहुत बढ़िया था और RMA में कोई दिक्कत नहीं होता है। दिस इज़ 16x2 लाइक 32 GB और ये 6000 मेगाहर्ट्ज का आता है। DDR5 है ये और इसका जो टाइमिंग है वो CL40 नहीं है, ये CL36 है। तो दैट्स अबाउट द रैम और ये रैम मुझे आया है 16,000। कमिंग टू द प्रोसेसर मुझे आया है अराउंड 37,000 समथिंग या 38,000। नाउ कमिंग टू द PC कैबिनेट, ये PC कैबिनेट मुझे आया है अराउंड 14,500 और ये 8/7 फ्लो NZXT 8/7 फ्लो 8GB वर्जन है जिसमें ऑलरेडी 3 फैंस LED फैंस इंस्टॉल होके आते हैं और ये मुझे देखने में बहुत बढ़िया लगा। लियान ली मैं देख रहा था इसी प्राइस में PCO11, लेकिन वो अभी थोड़ा सा आउटडेटेड हो गया है मेरे हिसाब से, मेरा पर्सनल चॉइस है, तो 8/7 फ्लो मैंने चूज़ किया है। और देखिए PC कॉन्फ़िगरेशन का कुछ सही कुछ गलत नहीं होता है, ये आपके हिसाब से होता है, आपके टेस्ट के ऊपर है, आपके प्रेफरेंस के ऊपर है और आपके बजट के ऊपर है। तो आप ऑब्वियसली आपके काम के ऊपर भी है, तो आप अगर ऐसा कोई काम कर रहे हो जिसमें i7 नहीं लगेगा, आप अगर गेमिंग कर रहे हो तो i5 विल बी सफिशिएंट फॉर यू और उसमें i7 नहीं लगेगा। I am more into 4K editing and all of that, that's why मैंने i7 चूज़ किया हुआ है। ऐसा नहीं है कि i5 में नहीं होगा, i5 में होगा, लेकिन i7 में परफॉर्मेंस थोड़ा अच्छा होगा। Now coming on to the ग्राफिक्स कार्ड 4060 Ti मैंने क्यों चूज़ किया है, तो 4060 Ti को लेके बहुत सारे नेगेटिव रिव्यूज़ थे, लेकिन इसका बेंचमार्क जो मैंने देखा हुआ है तो 3070 और 4060 Ti में अगर मैं बोलूँ तो 5% का डिफरेंस है
3070 मैं लेने वाला था, लेकिन 4060 Ti ये डुअल वर्जन, वो भी ओवरक्लॉक वर्जन, मुझे बहुत अच्छा एक डील में मिल चुका है। ये मुझे मिला है अराउंड 42,000, और अगर मैं 3070 लेता तो मुझे वो Zotac का 39,500 और नॉर्मल MSI का 41 में मिल रहा था। तो 3070 मैं पुराना जनरेशन में क्यों जाऊँ, मुझे अच्छा रीसेल वैल्यू भी मिल जाएगा। जो नए 4 सीरीज़ के कार्ड्स हैं उनमें टेम्परेचर का उतना इशू भी नहीं है, तो इसीलिए मैंने 4060 Ti चूज़ किया हुआ है। मुझे पता है कि इस बिल्ड के साथ 4070 Ti मैं ले सकता था, लेकिन मुझे नहीं चाहिए था, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला हुआ है कि मैं गेम बहुत कैजुअली करूँगा। मुझे चाहिए वीडियो एडिटिंग के लिए, और वीडियो एडिटिंग के लिए ग्राफिक्स कार्ड काम में नहीं आता है, जितना काम में आता है वो 4060 Ti एनफ है मेरे हिसाब से। और इसके साथ मैंने लिया हुआ एक मॉनिटर, इसका जो मॉडल नंबर है वो है PD2705Q या PD2705Q। ये डिज़ाइनर मॉनिटर है, और मेरे पास एक ऑलरेडी 4K LG का 27 इंच मॉनिटर है जो कि कलकत्ता पे है, मेरे घर पे है। वो मैंने ख़रीदा था PS5 पे गेमिंग करने के लिए, लेकिन अभी वो कलकत्ता में है, तो उसको लेके आऊँगा या नहीं आऊँगा वो अभी मुझे कुछ नहीं पता है। मैंने एक बार सोचा था कि उसको ही लेके आते हैं, लेकिन मॉनिटर लेके आना शिपिंग में वो बहुत रिस्की है, कुछ भी हो सकता है। इसीलिए मैंने ये 2K का जो मॉनिटर है ये मैंने ख़रीद लिया। और इसको ख़रीदने का और एक रीज़न है, क्योंकि ये डिज़ाइनर मॉनिटर है, ये कलर बहुत ही एक्यूरेटली शो करेगा। मेरा जो LG का मॉनिटर है वो 4K एक मॉनिटर है, लेकिन उसमें कलर बहुत वाइब्रेंट है। तो ऐसा मॉनिटर मुझे चाहिए था जहाँ पे मैं वीडियो एडिट, फ़ोटो एडिट वो मैं कलर एक्यूरेसी देख के कर सकता हूँ। तो यही मेरा कॉन्फ़िगरेशन है। बाकी जो माउस है, माउस पैड है, जो कीबोर्ड है वो मेरे पास पहले से ही था। ये जो माउस है ये रेज़र का डेट माउस है, ये एक रेज़र का माउस पैड है, और ये कॉर्सर का एक गेमिंग कीबोर्ड है। तो ये मैंने पहले ही ख़रीदा हुआ था, तो ये मेरे पास था। अभी मेरे पास उतना ज़्यादा कुछ सॉफ्टवेयर गेम्स इंस्टॉल नहीं है। मेरे पास हॉगवर्ट्स इंस्टॉल है, मेरे पास बैटलफील्ड 2042 इंस्टॉल है, मेरे पास लास्ट ऑफ अस इंस्टॉल है, कल ही रात मैंने इंस्टॉल किया है। उन सब का मैं बेंचमार्क आपको दिखा दूंगा। वैलोरेंट भी है मेरे पास, उसका भी बेंचमार्क मैं दिखा दूंगा। आप एक बार बेंचमार्क ये सब देख लो। सिनीबेंच का एक बेंचमार्क मैं रन कर दूंगा, 980 प्रो का एक बेंचमार्क मैं आपको दिखा दूंगा कि कैसा चल रहा है। How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. So, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact,
You'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all Expulso! Container! Confringo! Defecto! Danny? Hey. Hey! Get back. Get back. Okay. Dad? I'm here, baby. I'm here. Come on, give me your hand. What is it? My leg hurts. How bad? Pretty bad. We're gonna need to run. God. Keep us safe. Come on, baby. Now hold on tight. Okay. Daddy, I'm scared. Joel, watch out! Just keep your eyes closed, honey. Keep running! There's people. Keep looking at me, baby. Over there! We're gonna get out of this. I promise. Get back! There's too many of them! This way! Through the alley! Go! He's dead! God damn it! We're almost there. We're almost there, baby. They're getting through the fence! Keep going! Find a way out of here! Come on! Go! Move it! Get to the highway! Spike planted. One enemy remaining. Got in sight.
Spike down, C. One enemy remaining. So my friend Swarupya has almost the same configuration like this. He doesn't have this particular RAM, so he is using Corsair Vengeance 5600 MHz. Also he is using a 3060 Ti. अगर आपको एक कंपैरिजन वीडियो चाहिए, प्लीज मेंशन इट इन द कमेंट एंड वी विल बी ब्रिंगिंग आउट अ कंपैरिजन वीडियो एज वेल. So that's about this video, guys. If you like this video, please share and subscribe to our channel, An Ordinary Existence.